अस्सलामुअलैकुम। नेम्स पॉइंट टीवी का न्यू वीडियो। बात करेंगे मानूर नाम के बारे में। मानूर नाम का मतलब है नूरानी चेहरा या चेहरे पे नूर। ये नाम उर्दू ज़बान में बहुत ही खूबसूरत है। मानूर के लिए लकी नंबर है 3 और इनकी पर्सनैलिटी बहुत ही दिलकश होती है। वो बहुत ही मीठी ज़ुबान की मालिक होती हैं और दूसरों को हमेशा खुश करती हैं। अगर आप भी अपने चेहरे पर नूर लाना चाहती हैं तो माँ नूर नाम का इंतखाब करें। शुक्रिया। नेम्स पॉइंट टीवी को सब्सक्राइब